हेलो दोस्तों, नमस्कार। पूजा किचन में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं गुड़ पाक। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। हमने एक पैन को गरम कर लिया है। इसमें हम डालेंगे आधा कप तिल लिया है मैंने। इसे हम चलाते हुए धीमी फ्लेम ही रखना है। तेज कर देंगे तो ये चटक के बाहर आ जाएगा। इसी तरह हम चलाते रहेंगे इसको। तो इसका कलर चेंज होने तक हम इसे भूनेंगे। तिल हमारा रोस्ट हो चुका है, इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब हम इसको दूसरी प्लेट में निकाल लेते हैं। इसको। हमारा तिल ठंडा हो रहा है, जब तक हम 1 टीस्पून घी ले रहे हैं। अब हम इसमें बादाम डाल देंगे। थोड़े काजू भी हैं, 20-20 ग्राम लिए हैं हमने दोनों को। इन्हें चलाते हुए हम फ्राई कर लेंगे। काजू बादाम की तासीर बहुत गर्म होती है, तो ये सर्दी के मौसम में बहुत ही फ़ायदा करते हैं। इनमें विटामिन भरपूर मात्रा में होती है। अब ये हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं दूसरी प्लेट में। इसी पैन को हमने फिर गरम किया है, तो हमने ये गोंद ली है। ये 150 ग्राम है तौल में। इसे हम इसी में भून लेंगे। अब गैस को थोड़ी बढ़ा लेंगे। इसे सेकते हुए थोड़ा समय लगेगा। ये सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। सर्दियों में कमर अमर जिसकी दर्द होती हो, हाथ पैरों में दर्द होता हो, इससे सारा दर्द चला जाता है। हमारी गोंद अच्छी तरह से सिक चुकी है। अब हम इसको दूसरी प्लेट में निकाल लेते हैं। इसी पैन को हमने फिर से गर्म किया है। अब इसमें हम 2 चम्मच घी ले लेंगे। हमारा घी गर्म हो चुका है, तो इसमें हम थोड़ी सी किशमिश डालेंगे। इसे भी हमने 20 ग्राम लिया है। इसे थोड़ी सी चलाएंगे। इसे ज़्यादा देर नहीं सेकेंगे। हमारी किशमिश भी तल चुकी है। इसे भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं। इसी पैन में हमने ये नारियल का बुरादा लिया है, इसको भी डाल लेंगे। इसको भी हल्का सा चला लेंगे इसी में। ये हमने आटा लिया है 1 कप, इसे भी डाल लेंगे इसी के साथ। इसे भी चलाएंगे। हमारे आटे का कलर चेंज हो गया है, बिल्कुल सुनहरा हो चुका है। ये इसमें अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। ये भुन चुका है पूरी तरह से। अब हम इसमें थोड़ा सा काली मिर्च ली है मैंने, आधा टीस्पून है। इसे पीस के डाला हुआ है मैंने। आधा टीस्पून मैंने हल्दी ली है, इसे भी डाल लेंगे। 1 टीस्पून लिया है मैंने सौंठ का पाउडर, ये भी डाल लेंगे। अब हम गैस को बंद कर लेते हैं और इसे हम ठंडा कर लेते हैं दूसरे बर्तन में। हमने वही पैन फिर से ले लिया है। इसमें हम आधा कप पानी डालेंगे। ये गुड़ लिया है हमने, 500 ग्राम गुड़ है। इसे भी इसी में डाल लेंगे। इसे हमें चलाते हुए मेल्ट करना है। पानी हमने इसलिए लिया है कि इसमें जो भी कचरा होगा वो निकल जाएगा। इसे पिघला के हम छान के लेंगे गुड़ को। गुड़ हमारा पिघल चुका है अच्छी तरह से। इसको अब हम छान लेते हैं। अब इसको हम दूसरे बर्तन में छान लेते हैं। तो जो भी गंदगी होगी वो ऊपर निकल आएगी छन्नी में। अब एकदम से साफ सुथरा गुड़ नीचे शीरा पहुंच गया है। शीरा को हम 2-3 मिनट के लिए इसी तरह पका लेंगे। हमारे शीरा को पकते हुए 2-3 मिनट हो चुके हैं। अब इसमें हम आटा वाला मिश्रण मिला लेते हैं। इसी तरह मिलाएंगे, इसमें एक भी लम्स न रहे। अब हम अपना ये वाला भी मिश्रण मिला लेते हैं। हमने पीसा नहीं है, इसी तरह से मिलाएंगे। और काजू बादाम को हमने काट के लिया है। अब हम इसी तरह मिला लेंगे पूरे। अब हम सभी मिला लेंगे एक साथ।
1 टेबल स्पून घी और डाल रहे हैं। अब इसको पूरे में मिला देते हैं। हमारा गुड़ पाक अच्छी तरह से पक चुका है। अब हम इसे थाली में निकाल के ठंडा कर लेते हैं। एक थाली ली है, इसमें हम घी लगा लेंगे। इसे अब हम थाली में निकाल लेते हैं। इसमें अब हम थोड़े से ड्राई फ्रूट हमने बचा के रखे थे, ये लगा लेंगे ऊपर से। और इसे 2-3 घंटे के लिए हम ठंडा करने रखेंगे। इसको हमने 2-3 घंटे के लिए ठंडा किया है मैंने। अब इसे हम काट के दिखाते हैं। इस तरह से निशान लगा लेंगे पहले। हमने अपने गुड़ पाक को अच्छी तरह से काट लिया है, इसके पीस। अब इसे निकाल के दिखाते हैं। इसी तरह हम पूरी निकाल लेंगे। देखिए, इसे हम तोड़ के भी दिखाते हैं। देखिए कितना अच्छा बना है, कितना अच्छा टेक्सचर आया है इसका। आप इसे बच्चों को खिलाइए, परिवार के सभी लोगों को 1-1 पीस रोज खिलाइए। सभी स्वस्थ रहिए। हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।